अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू सहर्स किचन। आज मैं आपको एक नई रेसिपी सिखाऊंगी नई तरीके से, चिकन कीमा मैक्रोनीस। और ये इसकी रेसिपी बिल्कुल यूनिक है और बहुत आसान रेसिपी है। तो उसके लिए जो फर्स्ट स्टेप में मैं आपको सिखाऊंगी वो इसके लिए इसका मिक्सचर यानी मसाला कैसे बनाएंगे वो मैं आपको सिखाऊंगी। तो आइए, उसके लिए हमें चाहिए होगा एक मीडियम साइज़ प्याज, उसे आप इस क्यूब्स में काट लें। 1 कप बॉयल चिकन कीमा, 1 अंडा, 1 मीडियम साइज़ शिमला मिर्च, इसको भी आप क्यूब्स में काट लें। 1 मीडियम साइज़ टमाटर, इसे भी आप क्यूब्स में काट लें। 2 छोटी सब्ज़ मिर्च और इसे पतला पतला काट लें बारीक बारीक। 1 टीस्पून काली मिर्च और 1 टीस्पून क्रश्ड एंड रोस्टेड ज़ीरा, तवे पे रोस्ट किया हुआ है इसे और फिर मैंने इसे कूट लिया है। 1 टीस्पून खुश धनिया, 1 टीस्पून नमक। ठीक है, तो सबसे पहले जितने भी मसाला चाहते हैं उनको आपस में मिक्स कर लेते हैं। धनिया, ज़ीरा, काली मिर्च, इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अगर आप इसमें और नमक ऐड करना चाहते हैं, यानी आपको लगता है, क्योंकि मैंने कीमा बॉईल करते वक्त थोड़ा सा नमक उसमें ऐड किया था, इसलिए इस मसाले में मैं दोबारा नमक ऐड नहीं कर रही। अगर आप कीमे में ऐड नहीं कर रहे तो इसमें आप 1/2 टीस्पून दोबारा से नमक ऐड कर लें। ठीक है, ये एक मसाला बन गया। अब क्या करेंगे, एक बाउल लेंगे, उसमें प्याज डालेंगे। और अगर आप ये प्याज यूज़ नहीं करना चाहते तो आप इसमें ग्रीन ऑनियन भी यूज़ कर सकती हैं। उसके बाद इसमें ऐड कर लें शिमला मिर्च, ये ऑप्शनल है, अगर आपको अच्छी नहीं लगती स्किप कर दें। सब्ज़ मिर्चें, टमाटर, और इनको भी अच्छे से मिक्स कर लें। अगर आपको अच्छा लगता है धनिया पुदीना तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। ठीक है, अब आप क्या करेंगे, जो आपने बॉइल्ड कीमा था वो भी इसमें ऐड कर दें। अच्छे से इसको मिक्स कर लें। और इसमें अब ऐड कर लें जो आपके मसाला जात थे, जो हमने ऐड किए थे, बनाए थे, वो मिक्स कर लेते हैं। मसाला आप तेज़ खाते हैं तो इनकी क्वांटिटी ऐड ज़्यादा कर लें। ठीक है, इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे रख देते हैं। लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे, बल्कि ऐसे करते हैं, अभी ऐड कर देते हैं और फिर एक दफ़ा ही रेस्ट दे देते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लें। तो अगर आप इसमें चाहते हैं कि एग की क्वांटिटी ज़्यादा हो तो आप एक और एग भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने अभी एक डाला है, लेकिन हमारे घर में ज़्यादा एग पसंद किया जाता है, तो इसमें मैं एक और ऐड कर देती हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इस स्टेप में हमने क्या करना है, जो चीज़ें हमें असेंबलिंग के लिए ज़रूरत होंगी वो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले 2 टेबलस्पून मायोनीज़, 1/2 कप टमाटो केचप, 2 टेबलस्पून क्रीम, ये आप स्किप भी कर सकते हैं, 2 टेबलस्पून सिरका, 2 टेबलस्पून सोया सॉस, 2 टेबलस्पून चिली सॉस, 1 पैकेट बॉयल मैक्रोनीस। और इनको मैंने क्या किया, पानी में नमक और ऑयल डाल के बॉयल किया। बॉयल होने के बाद इसमें ये ऐड कर दी और ये रेडी होगी 5 मिनट्स में। यहाँ डिपेंड अपॉन द मैक्रोनीस, वो आप अपने इसके जो भी बॉक्स होगा उसके ऊपर टाइमिंग देख लें। 4 लार्ज पोटैटोस और इनके मैंने फ्राइज़ बना लिए, और ये वो मसाला जो हमारा तैयार था। तो फाइनल स्टेप जो हमारा है वो है असेंबलिंग। तो आइए अब इन सब चीज़ों को असेंबलिंग करते हैं। अब आप क्या करें कि एक पतीले में 4 से 5 टेबलस्पून ऑयल ऐड कर लें। ठीक है, और ऑयल ऐड करने के बाद आपने क्या करना है, जो हमने मिक्सचर बनाया हुआ था ये वाला, अब इसमें ये ऐड कर दें। और इस मिक्सचर को 2 से 3 मिनट के लिए पका लें।
2 से 3 मिनट तक ये देखिए भुना है, ये हो गया। अब आप इसमें क्या करेंगे कि हम नेक्स्ट स्टेप में ये कर लेते हैं कि अपने सॉसेस ऐड कर लेते हैं। ये हो गया सिरका, ये हो गया सोया सॉस, ये हो गया चिली सॉस। अब इनको मिक्स कर लें एक दफ़ा। से भुना। अब क्या कर लेते हैं, हमारी जो मायोनीज, केचप और क्रीम है आप उसको लास्ट में ऐड करेंगी, क्योंकि उसको ज़्यादा देर भूनने से वो बिल्कुल उसका जायका नहीं रहेगा और आपको फील भी नहीं होगा, यानी एक ये चीज़ खाएंगे वो उड़ जाएगा। तो इसलिए सबसे पहले हम उसको इसमें ऐड कर लेते हैं। और इसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि थोड़ी स्पाइसी हो, कोई भी यहाँ पे ऐड करना चाहता है काली मिर्च, नमक, तो इसमें ऐड कर लें। मैं थोड़ी सी और ऐड कर लेती हूँ, हमारे घर में स्पाइसी पसंद किया जाता है। थोड़ी सी ऐड कर लें जितनी आपको चाहिए, इसी तरह नमक भी। और अब इनको मिक्स कर लें वगैरह डाल के इसको फिर आप मज़ीद 1 मिनट के लिए भूनें। ये 1 मिनट तक हो गया। अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं सबसे पहले क्रीम, इसमें ऐड कर लेते हैं मायोनीज़ और लास्टली केचप। केचप मैं आपको यही सजेस्ट दूँगी कि आप इसको अच्छी खासी डालें, क्योंकि केचप से बहुत अच्छा इसका टेस्ट रहता है। तो अब इसमें हम केचप ऐड कर लेते हैं और सिर्फ 1 मिनट के लिए इनको इसको मिक्स करेंगे। इनको मिक्स कर लें। अब ये हो गया 1 मिनट तक मैंने इसे भूना। तो अब आखिर में आप इसमें ऐड कर दिए चिप्स, जो फ्राइज़ हमने बनाए थे वो ऐड कर लें और इसको एक दफ़ा मिक्स कर लें। और उसके बाद 2 से 3 मिनट के लिए आप इसको दम पे रख दें। अच्छे से मिक्स करने, बस ओवर मिक्स नहीं करना क्योंकि इस टूट जाएंगे। बस अब इसको हम ऐसा करते हैं, दम पे रख देते हैं। तो हो गया। अब इसको अपने सर्व कर लेते हैं। देखिए कितने मज़े के हैं और बिल्कुल यूनिक सी रेसिपी है। हमारे गर्मा गर्म चिकन माइक्रोनीज तैयार है इन न्यू स्टाइल। ये रेसिपी बहुत ज़्यादा आसान है, आप आसानी से इसे घर में बना सकते हैं और इसका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा यमी है। और इस रेसिपी को आप अगर आपको अच्छी लगे तो मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कमेंट में बता के। और मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स से शेयर करना मत भूलिएगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।